सो वेलकम बैक टू द चैनल फैमिली एंड आज हम आपके लिए लेके आए हैं ये प्रीमियम पीस ऑफ लैंड जो कि होने वाला है थानो में। थानो जो कि लोकेटेड है देहरादून में एक पीसफुल और फास्ट ग्रोइंग एरिया में। एंड अगर कनेक्टिविटी की बात करूं यहाँ से तो गाइस से 25 से 20 मिनट की दूरी पर है देहरादून शहर और लगभग 20 किलोमीटर दूर है यहाँ से एयरपोर्ट। और ये जो लैंड है गाइस मेन रोड से सिर्फ 40 मीटर ही अंदर है, तो एक्सेसिबिलिटी होने वाली है बहुत ही ईजी। रोड साइज आप देख सकते हैं। तो अगर आप भी सिटी नॉइज से दूर नेचर के बीच एक पीसफुल लाइफ चाहते हैं तो ये लोकेशन परफेक्ट है आपके लिए। और पीसफुल कितनी है सिर्फ आवाज़ सुनना। सो फैमिली आवाज़ आपने सुनी ली होगी, ना कोई शोर शराबा ना कोई हॉर्न की आवाज़, बस एक पीसफुल जगह और आपका घर। तो अगर आप भी ऐसी जगह अपना खुद का विला कॉटेज या फार्म हाउस कुछ भी बनाना चाहते हैं इन प्लॉटिंग्स में तो जल्द से जल्द हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए।